आज जेहेतु रविवार थिला तो आमे टिके चिकेन नहीं आसलु तापर मु ताको नहीं धुआ धुई करदेली तापर ये मैडम आसथिले तो आंकु टिके काम लगे ये कहला आज चिकेन मु बनैबी देखला एठी आसी कंचा टमाटो खाइले छाड़ छाड़ या भरोसा रहले मनीष उपास रे सोइबो तापर नॉर्मल जेमती चिकेन बना हुए मु सेमती ही बनैथिली किंतु एक्स्ट्रा थिला कि चुली रे बनिया होतला तो चुली रे बना हेले मते टिके अधिक भल लागे आ जो मसलाटा जो छेचा है कि बनिया हुए तो आमे भी सेमती ही बनया आमर भी छुट्टी अच्छी तो मु घर को आसी तो एमती बनाऊँ ना हॉस्टेल रे थिला बेले 2 पीस चिकेन ता आलू दे देथिए तापर से जो सुंदर लागुथि छाड़ तो एबे निज प्रोसेस रे बनै कि खाई होउची मु बुझी पारे नहीं हॉस्टेल रे सेम मसला तो पकांती सेम पैसा तो खर्च करंती किंतु एमती कम बाई करंती बेले बेले से जिनस भी भल लागे से हॉस्टेल खाया भी भल लागे कारण सेठी सांगवान सह मिसी खाइले से गोटे अलग प्रकार मजा समटाइम्स इट्स नॉट अबाउट द फूड इट अबाउट द पीपुल सांगवान सह भल हो खराब हो खाई ही जाए छाड़ मु केते भाषण दउची भाषण दे दे झाड़ बाहरी गले माछ खाऊ चिकेन खाइबुनु एया को माछ खाऊ ये मते माछ खाया एथि दौची कारण जदि नदब काले मुझे चिकेन खाया नदेवी से आमर एठी चिकेन पूरा बनीगले आ ये पुसी माउसी अनेक बही तापर मु डुगु टे काढ़ी देकी पानी देदेली तापर आम समस्ते मिसी गोटे पत्र रे खाइबा बाड़देलु आउ टेस्ट कथा कौन कहबी मु तो बनई तो ओबियसली भल ही बाय बाय टाटा।